आज घर चल, तेरी अच्छे से पिटाई होगी। छोड़ो, मुझे नहीं जाना है घर। आज तो जंप करके ही रहूंगा। 1 2 3। भाई मुझे भी बैठना है साइकिल पर। अबे साले आँख क्यों पकड़ रहा है? आज थोड़ा यहाँ पर बैठ के आराम कर लेता हूँ। अबे अबे हमें ना दिखाई नहीं देता है तुझे। अच्छे से पकड़ के बैठना। ओ भाई मैं तो गिर गया। बेबी तुम मछली पकड़ो, हम थोड़ा आराम कर लेते। अबे देख कैसे मैं इसे सर पे मार के फोड़ता हूँ। ओ भाई पकड़, मुझे पकड़। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।